इस पर्टिकुलर वीडियो में आप जानने वाले इन केस अगर आपका माइक्रोफोन वर्क नहीं कर रहा, आपका फ़ोन का माइक्रोफोन जिससे आप बात करते हैं कॉलिंग माइक्रोफोन, तो देन इस प्रॉब्लम को किस तरह से फिक्स कर सकते थे। इसके लिए वीडियो को आप लास्ट तक देख सकते हैं। वीडियो इन्फॉर्मेटिव के साथ नॉलेजेबल भी होने वाला रहा है, तो मेक श्योर कीजिएगा इस चैनल को सब्सक्राइब तो कर लीजिएगा। बेसिकली दो तरह के इशू हो सकता है, एक सॉफ्टवेयर रिलेटेड इशू हो सकता है, एक हार्डवेयर रिलेटेड इशू हो सकता है। तो दोनों का हम सोल्यूशन इस पर्टिकुलर वीडियो में देने वाला है। देन इसके लिए वीडियो को आप लास्ट तक देखते रहिए। बेसिकली होता क्या है, जब आप भी कभी होता है कि अगर आपका मोबाइल अगर सॉफ्टवेयर अपडेटेड नहीं रहता है, उसके वजह से ये प्रॉब्लम हो जाता है। सॉफ्टवेयर अपडेट करने के लिए आपको कुछ भी नहीं करना है, अपने मोबाइल को सेटिंग्स को ओपन करना है। मोबाइल की सेटिंग्स को ओपन करने के बाद आपको सिंपली कुछ भी नहीं करना है, सिस्टम में चले जाना है। सिस्टम में जाने के बाद आपको एडवांस सेटिंग्स में चले जाना और उसके बाद आपको मेक श्योर करना है सिस्टम अपडेट है या नहीं। इसके लिए आपको ऑनलाइन अपडेट पर क्लिक करके ओके कर देना है। ओके करने के बाद आपको यहाँ पर मेक श्योर कर लीजिएगा अगर अपडेट नहीं होगा तो इसे अपडेट आपको कर देना है। अपडेट करने के बाद आपको ठीक से फ़ोन से कोई भी पैचेस सिक्योरिटी प्रॉब्लम हुआ और या साउंड के रिलेटेड कोई भी इशू होगा या बग होगा, ऑटोमेटिक फिक्स हो जाएगा। जैसे कि आपको सिस्टम हर अपडेट में आपको देखने को मिल जाता है। देन उसके बाद आपको बैक करना है। बैक करने के बाद आपको फ़ोन के पावर बटन को प्रेस करना है और पावर बटन को प्रेस करने के बाद आपको फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। एक बार मेक श्योर करना है कि जो भी आपका साउंड का क्वालिटी है, जो साउंड है वो पूरा है कि नहीं। कभी होता है क्या, मतलब वो पूरा नहीं रहता, आपको लगता है, तो इसके लिए आपको यहाँ से बढ़ा लेना ठीक ढंग से। इसके लिए आपको सिंपली चले जाना है मोबाइल की सेटिंग्स में और बैक करना। मोबाइल की सेटिंग्स में जाने के बाद आपको साउंड सेटिंग्स में जाकर मेक श्योर करना है कि अब फुल हो या नहीं है, तो यहाँ मेक श्योर कर देना है कि फुल हो। देन उसके बाद बैक करके फ़ोन के पावर बटन को प्रेस करते हैं। अगर ये हार्डवेयर रिलेटेड इशू होगा तब आपको क्या करना है, तो आपको मोबाइल रिपेयर दुकान में जाना है और उनको बताना है कि माइक्रोफोन वर्क नहीं कर रहा है। कभी होता है कि सिम के वजह से ये प्रॉब्लम देखने को मिल जाता है। तो आप ध्यान रखिए कि मतलब कस्टमर केयर को फ़ोन करके भी पूछ सकते हैं, हमारा टावर का प्रॉब्लम देखने को मिलता है आवाज़ का, तो फिक्स कर देंगे। और दोस्तों वीडियो इन्फॉर्मेटिव के साथ नॉलेजेबल लग रहा हो तो मेक श्योर कीजिएगा इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तब तक के लिए टाटा बाय बाय।